हाँ जी, वर्क चैप्टर का सिर्फ वर्क वाला पार्ट करना है हमने। एनर्जी पावर नहीं आएगा इस पेपर में आपको, ओनली वर्क पार्ट वी आर टू डू। चलिए आज कॉपी देनी है आपने, बैठ दो। हाँ फाइनल में तो आएगा, फाइनल में आएगा, इस टर्म की बात कर रही हूँ मैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव एन ऑब्जेक्ट ऑफ मास एम लाइंग ऑन अ स्मूथ टेबल। What does it mean? Smooth table means friction is absent. We are ignoring friction. We are assuming that the table is smooth. कोई friction नहीं है इसका मतलब. Suppose a force acts on the object and moves it through certain distance. इस object को हमने उठा के यहां से यहां रख दिया. For example, एक book है, हमने उसको उठा के यहां से यहां रख दिया, ठीक है? So that means I have done some work. So work is said to be done when a force acts on an object. First condition ये है कि force act करना चाहिए उसके ऊपर, ठीक है? When force acts on an object, और सिर्फ act ही नहीं, वो उस object को move भी करवाए, तब हम कहेंगे कि work is done, ठीक है? For example, you are reading a lesson for 2 hours. You say I have done a lot of work. You say I have learnt a whole lesson. I have spent a lot of time, but according to the language of physics, you have not done any work. According to physics, you have done zero work in that case. जब तक आप एक object को move नहीं करोगे ना एक position से दूसरी position तक, तब तक कोई work नहीं होगा, ठीक है? Is that clear? तो work is said to be done. एक तो force पहले act होना चाहिए उसके ऊपर, और फिर वो उसको यहां से उठा के कहीं और मूव भी करवाए, तब हम कहते हैं कि वर्क होगा, ठीक है? सो राइट डाउन, वर्क इज सेड टू बी डन, सेड SAID. योर क्वेश्चन इज व्हेन इज वर्क सेड टू बी डन, SAID सेड कह रही हूं मैं, ठीक है? व्हेन इज वर्क सेड टू बी डन, यहां बिना कॉपी के क्यों आया? वो पहले सोचना, अब यहां कर। When is work said to be done? Work is said to be done when a force acts on an object. When a force acts on an object, and moves it through certain distance. When a force acts on an object and moves it through certain distance, मतलब कि displacement भी होनी चाहिए, ठीक है? When a force acts on an object and it moves it through certain distance. अब जैसे मैंने आपको बोला कि ये force इस object को उठा के यहां से यहां रख रहा है, so the displacement is F, force is F and displacement is S in this case, suppose. Then work will be simply the product of force and displacement. W will be equal to simply Fs. W will be equal to product of force and displacement. ये work का formula है और definition है. ठीक है? तो अब देखिए, when force and displacement are in the same direction, we have taken the simplest case, तब work है force into displacement. But कोई ऐसा case है, ये तो book का example हो गया कि आपने यहां से drag कर दिया इधर ले गए, तो you have done some work equal to Fs. But if you are suppose carrying a trolley bag, ठीक है, then you apply force horizontally or vertically or at certain angle. क्या करते हो force? किस direction में apply करते हो? So in the second case, trolley वाला example है, you apply force at certain angle. आप किसी angle पे force apply करते हो ना, trolley मतलब bag with wheels. आप उसको drag करते हो किसी angle पे, but even then it moves on the floor horizontally. तो अभी भी object आपकी horizontally ही जा रही है,
So again the displacement is S. But there is some angle between force and displacement now. Not 90, I am talking about any angle it can be. ठीक है, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट में कुछ एंगल बन रहा है. अब इन दिस केस योर वर्क डन विल बी एफ एस कॉस थीटा फ्रॉम वेयर यू हैव कम. ये एट द कॉस्ट ऑफ दिस पीरियड. सो डब्ल्यू इज इक्वल टू एफ एस कॉस थीटा इन दिस केस व्हेन देयर इज सम एंगल व्हेन द फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर नॉट इन द सेम डायरेक्शन. जब सेम डायरेक्शन में नहीं है, किसी और एंगल पे है, तब कॉस थीटा भी आ जाएगा साथ में. लाइक फर्स्ट चैप्टर में आपने टेन थीटा यूज किया था, यहाँ पे कॉस थीटा यूज करोगे. ठीक है, ये भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है. और न्यूमेरिकल्स के लिए आप इसकी वैल्यूज नोट कर लीजिए. कॉमन एंगल्स यही होते हैं. तो अगर कोई न्यूमेरिकल हुआ तो इससे ऊपर कोई एंगल नहीं आएगा आपको. कॉस जीरो इज वन, रूट थ्री बाय टू, वन बाय अंडर रूट टू, वन बाय टू, जीरो एंड माइनस वन. ये वैल्यूज नोट कर लीजिए, न्यूमेरिकल्स के लिए काम आएंगे आपको. व्हाट कैन, हाउ कैन आई हेल्प यू? एक मिनट, आर यू टॉकिंग अबाउट दिस? कीप क्वाइट. सो देर आर टू सिचुएशन. एक तो अगर डिस्प्लेसमेंट उधर ही हो रही है जिस डायरेक्शन में हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं. सेकेंड केस, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट में कोई एंगल बन रहा है. देन यू विल यूज एफ एस कॉस थीटा, अदरवाइज यू विल यूज सिंपली एफ एस. फॉर्मूला वर्क क्लियर है अब आपको? ठीक है, जब किसी एंगल पे फोर्स लगा रहे हो आप. लाइक आई गेव यू एग्जाम्पल ऑफ ट्रॉली बैग. ठीक है, चॉक्स हैं आपकी क्लास में? चॉक्स. हु हैज द कीज ऑफ अलमीरा? टेक आउट. बहुत जोर के लगेगी, फिर मत कहना. ऑल राइट, एसआई यूनिट ऑफ वर्क इज जाउल, डिनोटेड बाय जे. सीजीएस यूनिट इज अर्ग, not named after scientist, so that's why we have written with small e. Joule is the SI unit of work and erg is the CGS unit of work. Joule and erg. One joule mein kitne erg hote hain? Do you remember one newton mein kitne time the? 10 रेस्ट पर 5 थे. तो 1 जाउल में 10 रेस्ट पर 7 अर्ग. वी विल प्रूव इट लेटर. नोट इट डाउन. लाइक वी हैव 1 न्यूटन 10 रेस्ट पर 5 डाइन, 1 जाउल इज 10 रेस्ट पर 7 अर्ग. 1 जाउल इज 10 रेस्ट पर 7 अर्ग. ओके, क्लियर? राइट, एक न्यूमेरिकल लिखिए अब वर्क का, आपको क्लियर हो जाएगा. राइट डाउन वन न्यूमेरिकल ऑफ वर्क. अ फोर्स ऑफ 5 न्यूटन, अ फोर्स ऑफ 5 न्यूटन एक्टिंग एट एन एंगल ऑफ a force of 5 newton. Why you are not writing? A force of 5 newton acting on an object
at an angle of 30 degree, acting on an object at an angle of 30 degree, displaces it through 8 meter. Displaces it through 8 meter. Calculate the work done. 8 meter. Calculate the work done. Force kitna hai? 2 newton, 5 newton. It displaces it. Chok. Through 8 meter. Angle is 30 degree. We will use the formula. Let us put the values. Cos 30 degree kitna hai? Dekho table mein se bataya tha. Root 3 by 2. Our unit kya hai? Joule. So the answer is, this much work has been done. 20 root 3 joule. So this much work has been done. Is tarah ke questions honge. सिंपल यही फॉर्मूला है, ऐसे ही न्यूमेरिकल्स हो सकते हैं. नहीं जरूरी नहीं है. एंगल अगर नहीं है फिर तो बस एफएस करना है. अगर एंगल गिवन है तो कॉज ऑफ एंगल ले लेना. इफ एंगल इज नॉट गिवन देन इट्स वेरी सिंपल एफएस. बस मल्टीप्लाई फोर्स विद डिस्प्लेसमेंट, दैट्स इट. सो डेफिनेशन, फॉर्मूला एंड न्यूमेरिकल ऑफ वर्क इज क्लियर. All right, कर लो नोट. Next है types of work. Yes. There are three types of work basically. Positive work, negative work, and zero work. There are three types of work. Positive, negative, and zero work. Positive work, first of all, when force and displacement are in the same direction, work done is positive. Okay, when force and displacement are in the same direction, work done is positive. Can you tell me, ye positive work ka detail kar rahe hain, when force and displacement are in the same direction, work done is positive. मतलब फोर्स उस ऑब्जेक्ट को अपनी डायरेक्शन में मूव कर रहा है. सिंपल, ठीक है. कैन यू टेल मी व्हाट इज द एंगल बिटवीन फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट. अगर सेम डायरेक्शन में क्या एंगल होगा एफ और एस के बीच में? 180. सेम डायरेक्शन मींस 0 डिग्री का एंगल. इफ दे आर एक्टिंग इन द सेम डायरेक्शन एंगल बिटवीन एफ एंड एस विल बी 0 डिग्री ना? नहीं होगा. तो अब फॉर्मूला में पुट करें, थीटा कितना है? 0 डिग्री. व्हाट इज कॉस 0? टेबल में देखिए, 1. सो वर्क डन इज पॉजिटिव इन दिस केस. दैट्स व्हाई वर्क डन इज पॉजिटिव इन दिस केस, बिकॉज व्हेन द फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द सेम डायरेक्शन एंगल इज 0 डिग्री, एंड व्हेन वी पुट 0 डिग्री वर्क कम्स आउट टू बी पॉजिटिव. तो इसीलिए बिल्कुल बिगिनिंग में हमने एफ एस लिखा था. वो ये उसका प्रूफ है कि क्यों एफ एस लिखा था व्हेन द फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द सेम डायरेक्शन, क्योंकि आपका एंगल 0 डिग्री होता है उस केस में, और कॉस 0 इज ऑलवेज 1.
So that's why work done will be only plus FS. ठीक है, क्लियर है ये? एग्जाम्पल्स ऑफ पॉजिटिव वर्क नेक्स्ट है. इसका हमने डेफिनेशन कर लिया, ये भी लिख लीजिए साथ में पॉजिटिव वर्क की डेफिनेशन के साथ. एंड नाउ एग्जाम्पल्स ऑफ पॉजिटिव वर्क. एग्जाम्पल्स मैं आपको पहले बता दूं, सिर्फ ये नहीं हम लिख सकते अ स्टोन फॉल्स फ्रीली, वर्क डन इज पॉजिटिव. आपको ये मेंशन करना पड़ेगा कौन से फोर्स का वर्क डन पॉजिटिव है, क्योंकि सेम सिचुएशन में अगर हम डिफरेंट फोर्स लेते हैं तो वर्क डन नेगेटिव भी हो सकता है. ठीक है, आई विल गिव यू एग्जांपल. सो फर्स्ट एग्जांपल है, व्हेन सपोज मैंने चौक को नीचे गिराया तो इसके ऊपर कौन सा फोर्स लग रहा है? ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ. इन विच डायरेक्शन? डाउनवर्ड. और ये चौक भी किस डायरेक्शन में जा रहा है? डाउनवर्ड. So force and displacement both are in the same direction. So that means in this case work done by gravitational force is positive. So whenever a body, whenever an object falls freely, work done by which force? Gravitational force is positive. So write first example. तो पूरी स्टेटमेंट लिखनी है, सिर्फ ये नहीं लिखना कि when body falls freely, वो क्लियर नहीं होगा. लिखिए first example. Work done by gravitational force. Work done by gravitational force is positive. Work done by gravitational force is positive when an object falls freely. Work done by gravitational force is positive when an object falls freely. Got it now? Why are you sitting free? You are not nodding now. Have you written this example? Falls freely. When an object falls freely. Second example. Work done by winning team in tug of war. Tug of war पता है आपको? तो रोप किसकी डायरेक्शन में डिस्प्लेस होती है? रोप किसकी डायरेक्शन में डिस्प्लेस होती है? जो टीम विन करती है, विनिंग टीम की डायरेक्शन में जाती है ना. तो डिस्प्लेसमेंट किस फोर्स की डायरेक्शन में होती है? विनिंग टीम के फोर्स की डायरेक्शन में. तो उसके लिए वर्क डन पॉजिटिव होगा. बट अगर हम इसी केस में नेगेटिव, जो लूजिंग टीम का वर्क डन देखें तो वो नेगेटिव होगा. So that's why I am telling you कि ये बताना कंपल्सरी है कौन से फोर्स की आप बात कर रहे हो. यस, मैंने अभी लिखवाया ही नहीं, बच्चे समझ लो पहले. ठीक है, टग ऑफ वॉर में विनिंग टीम की डायरेक्शन में रोप डिस्प्लेस होती है. विनिंग टीम, ये विनिंग टीम का फोर्स है और रोप की डिस्प्लेसमेंट उधर ही होती है. So in this case work done is positive. Likhiye second example. Work done by winning team in tug of war. Work done by winning team in tug of war is always positive. Aage reason aap de sakte ho, because rope moves in the direction of winning team. Work done by winning team in tug of war is positive. नेक्स्ट है वर्क डन, थर्ड एग्जाम्पल समझ लो पहले. सपोज आई हैव अ स्प्रिंग, ठीक है, मैं स्प्रिंग को स्ट्रेच करती हूं. दिस इज माई अप्लाइड फोर्स. तो स्प्रिंग किस डायरेक्शन में डिस्प्लेस होगा? एक्सटेंड होगा. जिस डायरेक्शन में मैंने स्ट्रेच किया उसी डायरेक्शन में होगा ना. तो इसका वर्क डन भी पॉजिटिव है. So work done by applied force in stretching a spring is positive. Likhiye third example. Work done by applied force. Work done by applied force when a spring is stretched. Work done by applied force when a spring is stretched. इधर उधर से देख लो अगर नहीं सुनता. वर्क डन बाय अप्लाइड फोर्स
in stretching a spring. Yeah, when a spring is stretched. When a spring is stretched, that is positive. मैंने शुरू ही वहां से किया, कैसे होगा? जब स्प्रिंग को स्ट्रेच किया उसी डायरेक्शन में जाएगा ना, बस तो वर्क डन पॉजिटिव हो गया, बिकॉज फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द सेम डायरेक्शन. चलिए सेकेंड टाइप पे आइए, नेगेटिव वर्क. नाउ नेगेटिव वर्क, बस खत्म. वर्क डन बाय अप्लाइड फोर्स व्हेन अ स्प्रिंग इज स्ट्रेच्ड इज पॉजिटिव. लिखना है तो लिख लो, इज पॉजिटिव. अब लिखिए नेगेटिव वर्क, व्हेन फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द ऑपोजिट डायरेक्शंस, वर्क डन इज नेगेटिव. व्हेन फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द ऑपोजिट डायरेक्शंस, वर्क डन इज नेगेटिव. ठीक है, बस सेम की जगह क्या वर्ड आ जाएगा, ऑपोजिट. सो व्हेन फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द ऑपोजिट डायरेक्शंस, वर्क डन इज नेगेटिव. अब पुट करते हैं, ऑपोजिट का मतलब एंगल कितना हुआ, 180 डिग्री. व्हाट इज कॉस 180 डिग्री, माइनस वन. तो आपका वर्क डन हो गया माइनस, ये देखिए नेगेटिव वर्क आ जाएगा. सो फॉर दिस रीजन वर्क डन विल बी नेगेटिव. For this reason, work done will be negative. Pause 180, 180 पता लग गया. इसकी वैल्यू टेबल बनाया था ना मैंने ऊपर, वहां से देखिए वैल्यू होती है माइनस वन. तो एफ एस इंटू माइनस वन इज माइनस एफ एस, तो आपका आंसर नेगेटिव आएगा. ठीक है, डिस्प्लेसमेंट तो जो भी हो वो थोड़ी ना नेगेटिव होगी, एंगल आपका ऑब्ट्यूस होगा. फॉर ऑल ऑब्ट्यूस एंगल्स वर्क डन विल बी नेगेटिव, फॉर ऑल एक्यूट एंगल्स वर्क डन विल बी पॉजिटिव, बट राइट नाउ वी आर टेकिंग द सिंपलेस्ट केस, 0 डिग्री और 180 डिग्री. वही ऑब्ट्यूस होगी ना. एग्जांपल्स ऑफ नेगेटिव वर्क, अब देखो इसी सिचुएशन में वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल फोर्स इज नेगेटिव व्हेन अ चॉक इज थ्रोन अपवर्ड, वर्टिकली अपवर्ड. अगर मैं चॉक को नीचे नहीं ऊपर थ्रो करूं तो अभी भी वेट उसका डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है. ग्रेविटेशनल फोर्स डाउनवर्ड ही है, अर्थ हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करेगी, बट इट इज गोइंग अपवर्ड, डिस्प्लेसमेंट इज नाउ इन द अपवर्ड डायरेक्शन. सो फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट आर इन द ऑपोजिट डायरेक्शन इन दिस केस. So work done is negative. तो लिखिए first example. Work done by gravitational force is negative when an object is thrown vertically up. हाँ जी, force downward है और वो चौक जा ऊपर रहा है, डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रही है, फोर्स नीचे लग रहा है, वेट तो हमेशा नीचे लगता है ना. देखो अगर हम चौक ऊपर थ्रो करते हैं, व्हाई डज इट कम बैक, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स तो डाउनवर्ड ही लग रहा है ना, और ये जा ऊपर रहा है, डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रही है, तो ऑपोजिट हो गया ना, इसलिए वर्क डन नेगेटिव. तो लिखिए फर्स्ट एग्जाम्पल ये रहा, वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल फोर्स इज नेगेटिव व्हेन एन ऑब्जेक्ट इज थ्रोन वर्टिकली अप. When an object is thrown vertically up, second example likhiye. Work done by losing team in tug of war is negative. Agar winning team ka positive tha, to losing team ka negative hoga. क्योंकि रोप तो उसकी डायरेक्शन में जाएगी नहीं, वो दो दूसरी डायरेक्शन में डिस्प्लेस हुई. वर्क डन बाय लूजिंग टीम इन टग ऑफ वॉर इज नेगेटिव. स्टिल कोई बोल रहा है, वर्क डन बाय लूजिंग टीम इन टग ऑफ वॉर
is negative. Team is negative. Third example. अब देखो जब हम वही स्प्रिंग वाला एग्जांपल लेते हैं, when we apply the force, ये स्प्रिंग उधर ही चला जाता है. When I release it, why does it come back? वापिस ही आता है कि वहीं रह जाता है, वापिस आता है. So who brings, which force brings the spring back? That is called restoring force. तो ये applied force था ना, एक restoring force produce होता है स्प्रिंग में always. जो उसको वापस लेके आता है. तो अगर डिस्प्लेसमेंट उस साइड पे थी, रिस्टोरिंग फोर्स इज इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, सो द वर्क डन बाय रिस्टोरिंग फोर्स इज ऑलवेज नेगेटिव. गॉट इट नाउ? अगर अप्लाइड फोर्स का वर्क पॉजिटिव था तो रिस्टोरिंग फोर्स का वर्क नेगेटिव होगा. लिखिए थर्ड एग्जांपल. वर्क डन बाय रिस्टोरिंग फोर्स, वर्क डन बाय restoring force is negative when a spring is stretched. Applied word की जगह आपने restoring word use कर लेना है बस. Work done by restoring force is negative when a spring is stretched. हाँ, पहले applied force ले रहे थे, अब हम restoring force ले रहे हैं. एक मिनट पहले ये कर लें. एक और एग्जांपल लिखो नेगेटिव वर्क का, फोर्थ एग्जांपल. दैट इज क्लियर. वर्क डन बाय फ्रिक्शन इज ऑलवेज नेगेटिव. फ्रिक्शन हमेशा मोशन को अपोज करता है ना, तो उस केस में डिस्प्लेसमेंट के ऑपोजिट होता है फ्रिक्शन ऑलवेज, तो उसका वर्क डन हमेशा नेगेटिव होगा. तो लिख लीजिए वर्क डन बाय फ्रिक्शन इज ऑलवेज नेगेटिव. यू अंडरस्टैंड ना क्यों नेगेटिव होगा? क्योंकि अगर एक व्हीकल सपोज फॉरवर्ड जा रहा है, उसकी डिस्प्लेसमेंट इधर हो रही है, फ्रिक्शन तो ऑपोजिट होगा ना, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट आर इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, सो वर्क डन विल बी नेगेटिव इन दैट केस. ओके, वर्क डन बाय फ्रिक्शन इज ऑलवेज नेगेटिव. एग्जांपल्स आर क्लियर. थर्ड इज जीरो वर्क. लेट्स कम टू जीरो वर्क नाउ. जीरो वर्क की कोई डेफिनेशन नहीं है, conditions हैं दो. There are two conditions for zero work. Definition नहीं है. Under two conditions work can be zero. First condition is, लिखिए work की conditions. One, if displacement is zero. पहली condition है कि force act कर भी रहा है तब भी displacement नहीं हो रही. Force is acting, but displacement is not taking place. जाओ राघव, आप इधर आओ, इधर आओ, कम इधर आओ, बाहर आओ जल्दी, don't waste time. नहीं आना, इधर आओ, बाहर आओ, यहाँ आओ, stand here. इधर आओ, इधर मैंने example करवाना है, इधर आओ, इधर आओ. अगर फोर्स एक्ट कर रहा है फिर भी डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रही, ये एग्जांपल देखिए. पुश दिस वॉल, उस साइड मूव कर लो, दोनों हाथों से वॉल को पुश करो, वॉल वॉल को पुश करो, वॉल को. हाँ जी, वही तो देखना है, चलो करो बच्चे, एग्जांपल है ये, डू इट. नहीं कोई बात नहीं, पहले तो करके देखोगे ना, आपको क्या पता. कर, चलो चलो जल्दी से. सो लाइक ही इज पुशिंग द वॉल, फोर्स अप्लाई हो रहा है पर डिस्प्लेसमेंट इज नॉट टेकिंग प्लेस. अंडर दिस कंडीशन तो डिस्प्लेसमेंट जीरो है. वर्क के फॉर्मूला में पुट करते हैं, फोर्स मल्टीप्लाई का जीरो है, जीरो. सो नो वर्क इज डन इन दिस केस, वर्क डन है जीरो. चलो ठीक है, तो एग्जांपल आपके सामने हुआ. इस एक मिनट अभी बैठे रहो, फाइव मिनट आई विल बी टेकिंग. नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम. थप्पड़ लगेगा, बैठ वहां उधर, चलो.
इसका एग्जांपल लिखिए, उधर चलो, इसका एग्जांपल लिखिए, लिखो हृदय पुशेस अ वॉल, अभी देखा ना एग्जांपल, वही लिखिए, हृदय पुशेस अ वॉल फॉर 10 मिनट्स, हृदय पुशेस अ वॉल फॉर 10 मिनट्स बट इट डजंट मूव, but it doesn't move, so displacement is zero and work done is also zero. ठीक है, हृदय pushes a wall for 10 minutes, he gets tired and perspired, आप ये भी लिख सकते हो, he gets perspired and tired but the wall doesn't move, but the wall doesn't move, so the work done is zero. ये show कर दो यहाँ से, पहले एक कर लो, एक और example है इसी condition का, एक और example लिखिए इसका, learning a lesson for 2 hours, learning a lesson for 2 hours. आपको मैंने पहले एग्जांपल दिया था, घर पे आप 2 घंटे एक लेसन करते रहे, आपने बहुत काम कर लिया, बट क्योंकि डिस्प्लेसमेंट नहीं हुई फिजिक्स के अकॉर्डिंग, आपने कोई काम नहीं किया, ये एक कंडीशन होगी, बाकी बाद में करते हैं.